यस डियर स्टूडेंट्स, एक वीडियो है जिसमें आप देख सकते हैं कि टेलर बर्ड किस तरह से अपना नेस्ट बनाती है। देखिए ये ट्री की कोई बड़ी बड़ी जो लीव्स होती हैं, थोड़ी सी लाइक मैंगो ट्री है या कुछ और है, उसके आसपास की लीव्स को ये आपस में किसी थ्रेड से या कॉटन से इस तरह से जोड़ती है और अपनी बीक को बिल्कुल एक टेलर की तरह से, जैसे टेलर कपड़ों को स्टिच करता है, नीडल आप देख सकते हैं नीडल से करता है, इस तरह ये अपनी बीक से कर रही है। पहले एक बीक को एक लीव में ले जाती है, फिर उसके बाद दूसरी लीव में इसके साथ में। आप यहाँ देखिए, यहाँ पर इसका नेस्ट ये